नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग को नहीं एबे आसला एक बड़ खबर आसूची आउ दुईटी लघुचाप आज प्रबल वर्षा नहीं 11 जिला को अलर्ट जारी तेबे कौन रही अपडेट टी जानिबा संपूर्ण डिटेल्स रे सेतिपाई वीडियोटी को शेष जाए देखा सहित आम चैनल नुआ थिले सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा घंटी चिन्ह को दबाई दिंतु जहाद्वारा ये नुआ नुआ वीडियो आपण सर्वप्रथमे देखा पाई परिबे। तेबे चलंतु डेन करी वीडियोटी को स्टार्ट करिबा। आगकू आसूची दुईटी लघुचाप गोटे सेप्टेम्बर प्रथम सप्ताह और आउ गोटे द्वितीय सप्ताह रे आसूची। पाणीपाग विभाग पक्षरु आगामी 2 सप्ताह पई पूर्वानुमान जारी होईची। आकलन अनुसार सेप्टेम्बर 3 तारिख बेलू उत्तर बंगोपसागर रे एक लघुचाप सृष्टि होई पारे। यह पश्चिमरु उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिवो। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर रे पश्चिम बंग एवं उत्तर ओडिशा उपकूल अंचलर समांतराल भावे समुद्र भितरे आगकू बढ़िबो। घनीभूत होई 5 तारिख बेलू अवपात रूप नहीं पारे। सेहीपरि परवर्ती सप्ताहर शेष आड़कू 10 किंबा 11 तारिख रे उत्तर पश्चिम बंगोपसागर रे आउ एक लघुचाप सृष्टि संभावना रही। विस्तारित पूर्वानुमान अनुसार ओडिशा रे आसंता अगस्ट 31 रु सेप्टेम्बर 3 तारिख भितर प्रबल वर्षा होई पारे। वर्तमानर आकलन है शुक्रवार राज्य में अल्प केतक स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा संभावना रही। बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गंजाम गजपति जिले में घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा होई पारे। शनिवार राज्यर अनेक स्थान में वर्षा संभावना रही। 31 रु वर्षा परिमाण बढ़िबा सह केतक स्थान में प्रबल वर्षा आशंका रही। तेबे दर्शक बंधु यह संपूर्ण डिटेल्स जहाँ आपण मैंने वीडियो जाना पाइले। वीडियोटी भल लगी गोटे लाइक करदे। आम चैनल नुआ थिले सब्सक्राइब करी पाखर थिबा घंटी चिन्ह को दबाई देबे।